हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, हरियाणा हाई कोर्ट में जो क्लर्कों की वैकेंसी निकली हुई थी, इनका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट हुआ था और ये टेस्ट 21 नवंबर से लेकर के 19 दिसंबर 2020 तक ये हुआ था और टोटल पोस्ट 352 थी। तो इसके संबंध में एक महत्वपूर्ण अपडेट है। यदि आप पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो भी वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी डॉक्टर सतवीर सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने विश्वसनीय यूट्यूब चैनल कंपटीटर्स चौपाल पर। दोस्तों, इस चैनल पर मैं आपके लिए प्रतिदिन जॉब और जॉब से जुड़ी जानकारी की महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के आता रहता हूं, जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होती हैं, इन्फॉर्मेटिव होती हैं। तो इस चैनल को आप यदि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑन कर लें ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो सके। तो बढ़ते हैं जल्दी से इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की तरफ। और यहाँ पर मैं आपको बताता चलूं कि हाई कोर्ट ऑफ पंजाब एंड हरियाणा चंडीगढ़ में जो सोसाइटी फॉर सेंट्रलाइज्ड रिक्रूटमेंट ऑफ स्टेट इंसबॉर्डिनेट जो कोर्ट्स हैं, इसकी में क्लर्क की जो वैकेंसी थी उसके संबंध में ये अपडेट है। और इनका जो कंप्यूटर बेस्ड जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट था उनका रिजल्ट आ चुका है और ये जो कैंडिडेट हैं इनको शॉर्ट लिस्ट किया गया है और इनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको वेरिफिकेशन के लिए आगे आपको बुलाया जाएगा और उनके लिए डेट दी है 22 फरवरी से लेकर के 24 फरवरी 2021 तक आपको सेपरेटली मैसेज दे करके बुलाया जाएगा। और यहाँ पर देखिए दिया विच विल बी हेल्ड टेंटेटिवली फ्रॉम 22 फरवरी 2021 से 24 फरवरी 2021। तो ये टेंटेटिवली डेट है, संभावित तिथि है कि 22 फरवरी से लेकर के 24 फरवरी 2021 तक ये जो ओरिजिनल जो टेस्टिमोनियल्स हैं इनकी चेकिंग के लिए आपको बुलाया जा सकता है। आगे दिया है द डिटेल्ड नोटिस कंटेनिंग ऑल द इंस्ट्रक्शंस, बैच डेट, टाइम एंड वेन्यू ऑफ इंट्रैक्शन विल बी अपलोडेड इन ड्यू कोर्स। और ये जो इंट्रैक्शन होगा, टेस्टिमोनियल जो ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनका वेरिफिकेशन होगा, ये जो उसके लिए जो डेट है, टाइम है और वेन्यू है वो आगे बताया जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए ये जो लिस्ट दी हुई है इसमें सीपीटी रोल नंबर है, उसके बाद रोल नंबर इन रिटन एग्जामिनेशन है, उसके बाद रजिस्ट्रेशन आईडी दी कैंडिडेट की, फिर नाम है, फिर कैंडिडेट का फादर नेम, उसकी डेट ऑफ बर्थ, कैटेगरी और जो एक्सेल मार्क्स हैं वो हैं और टाइपिंग जो स्पीड है उसकी वो दी हुई है। इस तरह से ये रोल नंबर वाइज लिस्ट है और आप अपना जो रोल नंबर है वो चेक कर सकते हैं। तो और इसके लिए जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ताकि आप ये जो नोटिस है ये डाउनलोड कर सकें। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और यदि वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। और भाई चैनल को सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑन कर लें ताकि सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस न हो सके। थैंक यू।